Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. This is Murtaza Kaid and welcome to the another video of IFRS 15, that is revenue from contract with customers. Last video lecture में हमने IFRS 15 के revenue recognition के वाले से जो हमारे पास principle based 5-step model है, उसमें से step 1 को हमने detail में cover किया था, that was identify the contract with the customer. इसके वाले से हमारे पास एक illustration है, that is illustration number 4, इसको हम read करते हैं और discuss करते हैं. तो हमें कहता है, you is a major property developer. On 1st June 2003, Jute entered into a contract with Munro for the sale of a building for $3 million. एक property dealer है Jute के नाम से 1st June 2003 पे वो एक Munro के नाम से किसी customer के साथ 3 million की property को sell करने की deal कर रहा है. Munro paid Jute a non-refund deposit of $150,000 on 1st June 2003 and entered a long-term financing agreement with Jute for the remaining 95% of the promised consideration. Munro ने क्या करा कि $3 million में से $1.5 लाख Jute को pay कर दिए as a non-refundable deposit. तो ये deposit कौन सा है हमारा? Non-refundable deposit. और बाकी का जो भी amount है, यानी कि बाकी का जो भी 95% amount है, उसके हवाले से एक long-term financing arrangement decide कर लिया. तो around $2.85 million का amount. आगे कहता है, the terms of the financing arrangement are that if Munro defaults, Jute can repossess the building but cannot seek further compensation from Munro, even if the collateral does not cover the full value of the amount owed. कह रहा financing agreement के तहत अगर subsequently Jute ने default किया अपनी payment में, तो Munro के पास ये right है कि वो इस property को जब्त कर सकता है, इस property का possession ले सकता है. लेकिन इस property के possession के अलावा over and above कोई compensation नहीं है, even कि अगर property की value उसकी amount के against पूरी ना हो, यानी कि उसकी प्रॉपर्टी की वैल्यू उसके अमाउंट को पूरा ना भी करे. द बिल्डिंग कॉस्ट Jute $1.8 million टू कंस्ट्रक्ट. Munro ऑब्टेन कंट्रोल ऑफ द बिल्डिंग ऑन 1st June 2016. $1.8 million की Jute ने ये बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट की है और 1st June 2003 पे Jute ने Munro को इस प्रॉपर्टी का पोजिशन दे दिया. आगे कहता है, Munro इंटेंड टू यूज द बिल्डिंग एज अ फिटनेस सेंटर. ये इस बिल्डिंग में एक जिम, एक फिटनेस सेंटर ओपन कर रहा है. The building is located in a city where competition in the fitness industry is high and many successful fitness centers already exist. Munro's experience to date has been in stores selling healthy foods and it is no experience of the fitness industry. Munro's healthful stores are all pledged as collateral in long-term financing agreements and the healthful business has been declining profits over the last 2 years. Munro intends to primarily use income generated by the fitness center to repay the loan from the Jute. देखिए सेकंड पैरा में क्या कह रहा है. कह रहे हैं जो कस्टमर है ना Munro, उन्होंने सोचा है कि इस बिल्डिंग में वो एक फिटनेस सेंटर, एक जिम बना रहे होंगे. जिस सिटी में ये बिल्डिंग लोकेट करती है, वहां पे ऑलरेडी फिटनेस सेंटर के बिजनेस में काफी ज्यादा कंपटीशन है और बहुत सारे सक्सेसफुल फिटनेस सेंटर्स वहां पे ऑलरेडी रन हो रहा है. अच्छा, ये जो Munro है, इनका फिटनेस सेंटर का कोई एक्सपीरियंस नहीं है. इससे पहले ये कोई स्टोर चलाते हैं जहाँ पे ये हेल्थी फूड्स वगैरह सेल करते हैं और इनके जो स्टोर्स वगैरह भी है ना, वो सारे प्लेज हुए इनकी दूसरी फाइनेंसिंग में और इनका जो स्टोर का बिजनेस है वहां भी इनका प्रॉफिट डिक्लाइन हो रहा है पिछले 2 सालों से. Munro ने इंटेंशन ये शो किया कि भाई इस फिटनेस सेंटर से जो भी इनकम आएगी वो मैं Jute के लोन को रिपे करने में इस्तेमाल कर रहा हूँ. ये हमारा सवाल का सिनेरियो है, सिचुएशन है. रिक्वायरमेंट में कहता है, डिस्कस वेदर Jute कैन अप्लाई द रेवेन्यू रिकॉग्निशन मॉडल इन IFRS 15 टू कॉन्ट्रैक्ट विद Munro एंड एक्सप्लेन द रिक्वायर्ड अकाउंटिंग ट्रीटमेंट ऑफ द 150,000 डिपॉजिट्स इन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑफ Jute एट 1st June 2003. आपसे कहता है कि सिचुएशन को देखते हुए आप हमें बताएं कि क्या Jute को रेवेन्यू रिकॉग्निशन मॉडल एज पर IFRS 15 अप्लाई करना चाहिए या नहीं, और ये जो 1.5 लाख रुपए का हमने डिपॉजिट लिया है 1st जून 2016 पे, इसकी अकाउंटिंग ट्रीटमेंट होगी. अब देखें, सो ओवरऑल सिनेरियो, सो ओवरऑल केस स्टडी को देखकर आपको ये बात तो समझ आ गई है कि हमारे पास कॉन्ट्रैक्ट के जो 5 क्राइटेरिया थे, उसमें से एक क्राइटेरिया अपेरेंटली यहाँ पे, या इवन 2 क्राइटेरिया अपेरेंटली यहाँ पे मीट नहीं हो रहे. अपेरेंटली ऐसा लग रहा है कि कॉन्ट्रैक्ट की कमर्शियल सब्सटेंस में भी मसला है. रीजन बीइंग कि आपने एक ऐसे बंदे को इतनी हैवी अमाउंट की फाइनेंसिंग अरेंज करके दे दी है इन द फॉर्म ऑफ बिल्डिंग, जिसका फिटनेस सेंटर में कोई एक्सपीरियंस नहीं है. Jute ने जो बिल्डिंग दी है Munro को एक फिटनेस सेंटर रन करने के लिए, और Munro का जो है फिटनेस सेंटर रन करने का कोई एक्सपीरियंस वगैरह नहीं है, तो अपेरेंटली ऐसा लग रहा है कि कमर्शियल सब्सटेंस का भी मसला है. लेकिन एक मेजर मसला यहाँ पे है कि कस्टमर की जो एबिलिटी और इंटेंशन टू पे है, यानी कि Jute कंसिडरेशन रिसीव कर लेगा या नहीं करेगा, इस बात की प्रोबेबिलिटी का मसला नजर आ रहा है. क्योंकि जो Munro है उसके स्टोर्स के बिजनेस में वैसे ही प्रॉफिट डिक्लाइन हो रहा है. जिस जगह पे इसने जिम फिटनेस सेंटर ओपन किया है वहां पे ऑलरेडी टफ कंपटीशन है. तो इस वजह से यहाँ पे अपेरेंटली ऐसा लग रहा है कि इट इज नॉट प्रोबेबल दैट कंसीडरेशन विल बी रिकवर्ड. Jute की हो सकता, Munro की हो सकता है इंटेंशन तो, लेकिन एबिलिटी पे डाउट आ रहा है.
तो ये सारी बातें हमने यहाँ पे इसके सोल्यूशन में, इसके आंसर में डिस्कस करनी है। मैंने इसका सोल्यूशन, इसका आंसर भी आपके सामने लिखा है, उसे मैं रीड कर लेता हूँ। कहता है डिटेल में डिस्कशन की है सारी। इन ऑर्डर टू अप्लाई द रेवेन्यू रिकॉग्निशन मॉडल इन आईएफआरएस 15, जूट मस्ट हैव कॉन्ट्रैक्ट विद मोनरो एंड मीट ऑल द फॉलोइंग क्राइटेरिया। वही आईएफआरएस 15 के पांच क्राइटेरिया के मीट होना जरूरी है। जूट एंड मोनरो हैव अप्रूव्ड द कॉन्ट्रैक्ट। जूट कैन आइडेंटिफाई इट्स ओन एंड मोनरो राइट अंडर द कॉन्ट्रैक्ट। जूट कैन आइडेंटिफाई द पेमेंट टर्म्स, द कॉन्ट्रैक्टर्स कमर्शियल सब्सटेंस एंड इट इज प्रोबेबल द जूट विल कलेक्ट द कंसिडरेशन ड्यू। तो यहाँ पे इन्होंने पांच क्राइटेरिया फॉर कॉन्ट्रैक्ट अंडर आईएफआरएस 15 को रीड्राफ्ट कर दिया। आगे कहता है मुनरो एबिलिटी एंड इंटेंशन टू पे इज इन डाउट। कह रहा है इस सिनेरियो को देखते हुए हमें लगता है कि कस्टमर की जो एबिलिटी और इंटेंशन है पे करने की वो डाउट में है। इसकी रीजंस भी लिखी होगी। मुनरो लायबिलिटी अंडर द लोन इज लिमिटेड बिकॉज लोन इज नॉन रिकोर्स। इफ मुनरो डिफॉल्ट्स जूट इज नॉट एंटाइटल्ड टू फुल कंपनसेशन फॉर द अमाउंट ओड बट ओनली एज द राइट टू रिपोजेस द बिल्डिंग। कह रहा है इस फाइनेंसिंग अरेंजमेंट में जो लोन है ना वो एक नॉन रिकोर्स अरेंजमेंट है, यानी कि हमने राइट ये रखा हुआ है कि अगर डिफॉल्ट कर गया तो मैक्सिमम बिल्डिंग को रिपोजेस कर सकते हैं और बिल्डिंग से हमारी आउटस्टैंडिंग अमाउंट फुल रिकवर हो ना हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैक्सिमम बिल्डिंग को रिकवर कर सकते हैं। मुनरो इंटेंड टू रिपे द लोन विच एज अ सिग्निफिकेंट बैलेंस आउटस्टैंडिंग। सिर्फ $1.5 लाख हमने पे किया है, कोई $2.85 मिलियन अभी भी आउटस्टैंडिंग है, सिग्निफिकेंट अमाउंट आउटस्टैंडिंग है। और मुनरो ने इंटेंशन शो किया कि वो लोन को रिपे करेगा फ्रॉम द इनकम ड्राइव फ्रॉम फिटनेस सेंटर। दिस इज अ बिजनेस फेसिंग सिग्निफिकेंट रिस्क बिकॉज हाई कॉम्पिटिशन इंडस्ट्री एंड बिकॉज ऑफ मुनरो लिमिटेड एक्सपीरियंस। कह रहे हैं मुनरो ने कहा कि भाई मैं फिटनेस सेंटर की इनकम से आपके लोन को रिपे करूंगा, लेकिन ये चीज डाउट में है। रीजन बीइंग एक तो मुनरो का एक्सपीरियंस नहीं है, सेकंडली जिस मार्केट में ये बिजनेस है, जिस सिटी में ये बिजनेस है, वहां पे ऑलरेडी टफ कॉम्पिटिशन है। आगे कहता है मुनरो अपीयर्स टू हैव नो अदर इनकम और एसेट दैट कुड बी यूज्ड टू रिपे द लोन। मुनरो हेल्थ फूड बिजनेस इज इन डिक्लाइन एंड द एसेट्स आर ऑलरेडी प्लेज्ड एज कोलैटरल फॉर अदर फाइनेंसिंग अरेंजमेंट्स, सो इट इज अनलाइकली दैट दे कुड बी सोल्ड टू जनरेट इनकम टू रिपे द लोन फ्रॉम जू। कह रहा है इसके अलावा मुनरो के पास कोई और सोर्सेज भी अवेलेबल नहीं है जहां पे, जहां से ये लोन की रिपेमेंट को मैनेज कर सके। इसका जो हेल्थी फूड आइटम का स्टोर्स है उसके प्रॉफिट्स ऑलरेडी डिक्लाइन हो रहे हैं और उनके बाकी जितने भी एसेट्स या असासे वगैरह वो ऑलरेडी दूसरे लोन वगैरह में उन्होंने गिरवी रखे हुए। आगे कहता है इट इज देयरफॉर नॉट प्रोबेबल दैट जूट विल कलेक्ट द कंसीडरेशन टू विच इट इज एंटाइटल्ड इन एक्सचेंज फॉर द ट्रांसफर ऑफ बिल्डिंग। द कॉन्ट्रैक्ट डज नॉट मीट द क्राइटेरिया विद इन आईएफआरएस 15 एंड रेवेन्यू रिकॉग्निशन मॉडल कैन नॉट बी अप्लाइड। तो चूंकि यहाँ पे कस्टमर की एबिलिटी और इंटेंशन टू पे ही प्रोबेबल नहीं है, इन डाउट है, तो इसका मतलब है कि कॉन्ट्रैक्ट के पांच क्राइटेरिया में से एक क्राइटेरिया मीट नहीं हो रहा, इस वजह से इस पे आईएफआरएस 15 का रेवेन्यू रिकॉग्निशन मॉडल अप्लाई नहीं हो सकता, हम प्रिंसिपल बेस्ड फाइव स्टेप मॉडल को फॉलो नहीं कर सकते। फिर सवाल की सेकंड रिक्वायरमेंट ये थी कि जो हमें 1.5 लाख रुपए का डिपॉजिट मिला इसका क्या करेंगे। सर हमने ये बात पढ़ी थी कि अगर कॉन्ट्रैक्ट के एट्रीब्यूट्स कंप्लीट ना हो, कॉन्ट्रैक्ट का क्राइटेरिया मीट ना हो, तो हम कॉन्ट्रैक्ट के लिए वेट करते हैं, रीअसेस करते हैं जब तक क्राइटेरिया मीट ना हो जाए। अदरवाइज अगर दो में से कोई एक इवेंट हो जाए, परफॉर्मेंस कंप्लीट हो जाए, पैसा रिसीव हो जाए सब्सटेंशियल अमाउंट और वो पैसा नॉन रिफंडेबल हो, तो आप रेवेन्यू रिकॉर्ड करते हो, या फिर कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट हो जाए, पैसा रिसीव हो जाए और पैसा नॉन रिफंडेबल हो, तो आप रेवेन्यू रिकॉर्ड करते हो। अदरवाइज जब तक इन दोनों में से कोई एक इवेंट पूरा नहीं हो जाता, जो भी अमाउंट हमने रिसीव किया उसे हम एज अ लायबिलिटी रिकॉर्ड करते हैं। तो कहता है इन सिचुएशन वेयर द रेवेन्यू रिकॉग्निशन मॉडल कैन नॉट बी अप्लाइड, आईएफआरएस 15 परमिट अमाउंट रिसीव फ्रॉम द कस्टमर टू बी रिकॉग्नाइज एज रेवेन्यू व्हेन। आपने कस्टमर से जो भी अमाउंट रिसीव किया उसे रेवेन्यू के तौर पर रिकॉर्ड करेंगे जब इन दो इवेंट में से कोई एक बात पूरी हो, द एंटिटी परफॉर्मेंस इज कंप्लीट, सब्सटेंशियली ऑल द कंसीडरेशन हैज बीन कलेक्टेड एंड इट इज नॉन रिफंडेबल। परफॉर्मेंस कंप्लीट हो गई हो, पैसा मिल गया हो, पैसा नॉन रिफंडेबल हो, या फिर और द कॉन्ट्रैक्ट हैज बीन टर्मिनेटेड एंड द कंसीडरेशन रिसीव्ड इज नॉन रिफंडेबल, या फिर कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट हो गया हो, कंसीडरेशन रिसीव हो गई और कंसीडरेशन नॉन रिफंडेबल। Neither of these are applicable to Jute. Therefore, Jute cannot recognize revenue for any of the consideration received. चूंकि इन दोनों में से कोई एक इवेंट भी पूरा नहीं हुआ तो Jute revenue record नहीं कर सकता। Jute must account for the non-refundable 1.5 lakh deposit as a liability at 1st June 2003. जो 1st June 2003 पे हमने बिल्डिंग का पोजीशन दिया और 1.5 लाख अमाउंट रिसीव किया, इवेंटों के परफॉर्मेंस सेटिस्फाई हो गई है, लेकिन कंसिडरेशन हमें सब्सटेंशियली रिसीव नहीं हुई, तो जो भी पैसा हमें रिसीव हुआ है उस अमाउंट को हम एज अ लाइबिलिटी रिकॉग्नाइज कर रहे होंगे। तो ये एक शॉर्ट इलस्ट्रेशन थी आईएफआरएस 15 के स्टेप 1 आइडेंटिफाई द कॉन्ट्रैक्ट विद द कस्टमर के हवाले से। आई होप कि अब तक हम स्टेप 1 को अच्छी तरह से कंप्लीट कर चुके हैं, अच्छी तरह से समझ चुके हैं। आज के इस लेक्चर को हम यहीं तक रखते हैं। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।